हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय जोहार। HP लेजर जेट 1005 प्रिंटर है। देखो यहाँ पे रेडी दिखा रहा है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम कुछ और है। ठीक है, यहाँ पे हम आपको प्रिंट करके दिखाते हैं। ठीक है, यहाँ पे पेपर तो पिकअप कर रहा है सही तरीक़े से। ठीक है, यहाँ पे तो पेपर ठीक तरीक़े से पेपर पिकअप कर रहा है, लेकिन इसमें कर की आवाज़ आता है। कुछ पेपर लेता है, उसके बाद कर की आवाज़ आता है। देखो हमने साइड से सब पैनल खोल लिए हैं। ठीक है, अब ये पीछे का पैनल भी खोलेंगे। ठीक है, यहाँ पे साइड से स्क्रू रहता है। ठीक है, ये साइड में स्क्रू रहता है, उसको खोलेंगे, उसके बाद ये भी खोलेंगे। अब स्क्रू निकाल रहे हैं। देखो, उसके बाद हम यहाँ पे ये वाला कवर निकाल देंगे। उसके बाद कभी ये कवर निकाल देंगे। ठीक है, दोनों कवर निकाल दिए। देखो, लेकिन इसमें बहुत सारे डस्ट दिख रहे हैं। ठीक है, इस सारे डस्ट को साफ़ करेंगे ब्रश से। ठीक, तो हम ब्रश से इसको साफ़ कर रहे हैं अच्छी तरीके से। यहाँ पे सेंसर वेंसर सबको साफ़ करेंगे। ठीक है, यहाँ पे सेंसर भी देखो काला काला दिख रहा है। यहाँ पे अच्छी तरीके से सेंसर पेपर सेंसर को साफ़ कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे सब प्रिंटर को खोल के ये सब खोल के इसको अच्छी तरीक़े से साफ़ कर देंगे सब। यहाँ पे गेयर वेयर को। ठीक है, इसमें कर की आवाज़ आ रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ठीक है, तो इस प्रिंटर में बहुत सारे डस्ट वगैरह, इसको हम ब्लोअर से साफ करेंगे। ठीक, उसके बाद हम एक फ्रीजर यूनिट को डालेंगे। ठीक है, एक फ्रीजर यूनिट डाल दिए। उसके बाद हम ये फ्रीजर यूनिट को अच्छी तरीके से साफ करके इसे लगा देंगे। सारे केबल वेबल सब लगा देंगे। हम जो निकाले तो उसको वीडियो में भी दिखाए ना। यहाँ पे जो लगा रहे हैं उसको हम दिखा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे कर की आवाज़ आता है। ठीक है, देखो हम ऊपर पे ये कवर लगा रहे हैं ऊपर का। ठीक, ये सब कवर और सब लगा देंगे। ठीक है, ये पीछे का पैनल वैनल भी सब। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पे टेस्ट भी मार के देखेंगे। उसके बाद ये देखेंगे। ठीक है, यहाँ पे तो पेपर कंटिन्यू ले रहा है और इसमें आवाज़ भी कर की आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, यहाँ पे डस्ट वस्ट या गेयर प्रॉब्लम के कारण ये सब होता है कर की आवाज़। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब।